ये लड़की प्रेग्नेंट रहती है और बारिश में भीग रही होती है। तभी यह टैक्सी को रोकती है, लेकिन वह नहीं रुकता है। तभी ये लड़का इस आदमी से पूछता है, तुमने एक लेडीज को देखा है? इतने में वह आदमी बताता है, हाँ मैंने उसे बारिश में भीगते हुए देखा है। और ये लड़का जाने लगता है। तभी ये लड़की इस टैक्सी को रोकती है और बोलती है, प्लीज मुझे ले चलो। इतने में ये ड्राइवर बोलता है, ठीक है बैठो। तभी लड़की बैठ जाती है और गेट जैसा ही बंद करती है। इसका पति गेट पकड़ लेता है और बोलता है, चलो मेरे साथ। इतने में ये ड्राइवर बोलता है, ये क्या कर रहे हो तुम इसके साथ? तभी ये लड़का बोलता है, तुम हम लोग के बीच में मत बोलो, इसे डॉक्टर के पास ले जा रहा हूँ, लेकिन यह नहीं जा रही है। इतने में ड्राइवर कार से बाहर निकलता है और इस लड़का के पास आता है। तभी ये लड़का अपना और अपनी पत्नी का फोटो इस ड्राइवर को दिखाता है। अब ड्राइवर की क्या खिचड़ी पकेगी, जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।